नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरा यूट्यूब चैनल फाइंड करियर जॉब्स में। आज मैं फिर एक नई जॉब अपडेट लेके आया हूँ, वो भी कैबिन क्रू जॉब के लिए। जो फीमेल्स कैबिन क्रू बनना चाहती है उसके लिए एक शानदार मौका है, क्योंकि टाटा ग्रुप ने वैकेंसी निकाली है कैबिन क्रू के लिए। क्योंकि एयर इंडिया ने अनाउंसमेंट किया है, यानी कि जो इनके मैनेजमेंट है, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, एयर इंडिया टू ऐड ओवर 5000 कैबिन क्रू एंड पायलट्स इन 2023। यानी कि इसका ये मतलब है इस साल वो एयर इंडिया 5000 कैबिन क्रू और पायलट रिक्रूटमेंट करेंगे। दोस्तों, आपको गूगल पे एयर इंडिया एक्सप्रेस टाइप कर लेना है, जैसे कि मैंने टाइप करके पहले ही से रखा था। फ्रेंड्स, जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने एयर इंडिया एक्सप्रेस का करियर पेज खोला है और इसमें आप देख सकते हैं ऊपर में लिखा है वॉक इन इंटरव्यू फॉर द पोजीशन ऑफ ट्रेनी कैबिन क्रू फीमेल एट भोपाल। यानी कि ये सिर्फ जॉब फीमेल्स के लिए है। तो 24 तारीख को, यानी कि 24 मार्च इसी महीने इसका वॉक इन इंटरव्यू हो रहा है भोपाल में। आइए जानते हैं इसका एड्रेस क्या है, वेन्यू क्या है। ठीक है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको एप्लीकेशन फॉर्म का पेज आ जाएगा, जहाँ से आपको अपना एप्लीकेशन भरना है। ठीक है, और आप ये एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन सब देख सकते हैं, जैसे कि मैंने आगे आपको बता दिया है एलिजिबिलिटी क्या है, क्वालिफिकेशन क्या है। ठीक है, और इंटरव्यू क्वेश्चन कितने क्या क्या होंगे अभी जो चल रहा है लेटेस्ट में, और इंटरव्यू राउंड्स क्या क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया। इसलिए आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। ठीक है, तो वेन्यू आप देख लीजिए, होटल लिखा है वेन्यू का, इनराइज बाय सयाजी, वन विहार रोड नियर शेयर सपाटा, प्रेमपुरा, भोपाल, मध्य प्रदेश। ठीक है, इसको आप गूगल मैप में भी देख सकते हैं जब यहाँ पे व्यू इन मैप करेंगे। ठीक है, आपका जो इंटरव्यू होगा वो 11 बजे के बाद होगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन टाइम आपका 9 से 11 बजे तक, मतलब इस समय आपको अपना CV जमा कर देना है वहाँ पे, और अपना जो टोकन नंबर होता है वो ले लेना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में भी बताया कि जो फ्रेशर होंगे उनका अलग से टोकन नंबर मिलेगा, और जो एक्सपीरियंस है हुआ उसको अलग से टोकन नंबर मिलेगा जब आप वहाँ पे CV जमा करोगे। ठीक है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 27 साल होना चाहिए फ्रेशर के लिए, और जो भी एक्सपीरियंस है वो 27 साल के ऊपर भी होंगे तो चलेगा। दोस्तों, इस जॉब के लिए डिप्लोमा पास वाले, 12वीं पास वाले यानी कि +2 वाले, ग्रेजुएट पास वाले और 12 पास वाले सारे लोग एलिजिबल है। और ये जॉब फीमेल्स के लिए है। देखिए, आप यहाँ पे ऊपर लिखा ही होगा आपका, ये जॉब सिर्फ फीमेल्स के लिए अभी फ़िलहाल। हालांकि ये मेल कैबिन क्रू भी हायर करती है, लेकिन इस वक्त इन्हें फीमेल कैबिन क्रू की रिक्वायरमेंट है, इसलिए। ठीक है, तो एज पता चल गया, क्वालिफिकेशन आपको पता चल गया। अब आपकी हाइट क्या होगी? आपकी हाइट होनी चाहिए 157.5। ठीक है, यानी कि 5 फुट 2 इंच मिनिमम हाइट लड़की का। और अगर आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट से बिलोंग करते हैं 2.5 सेंटीमीटर, जैसे कि देख सकते हैं, यानी कि 1 इंच कम हो जाएगा, उनको रिलैक्सेशन मिलेगा एज में। तो 5 फुट 1 इंच लड़की लोग के लिए काफ़ी होगा, नॉर्थ ईस्ट से जो बिलोंग करते हैं, और दूसरे लोग के लिए 5 फुट 2 इंच। ठीक है, और आपका जो BMI होना चाहिए, यानी कि बॉडी मास इंडेक्स 18 से 22 ही होना चाहिए कैबिन क्रू बनने के लिए। क्योंकि जब आप इंटरव्यू राउंड्स में आप जाओगे तो एक आपका BMI राउंड होगा, जहाँ पे आपका हाइट और वेट चेक किया जाएगा, और उसी के साथ उसी में आपको टैटू, आपका स्कार भी चेक किया जाएगा। जैसे क्या लिखा हुआ है कि इस कैबिन क्रू बनने के लिए आपके पास क्या स्किल होना चाहिए, क्या आपके पास होना चाहिए। आपका कॉम्प्लेक्शन जो होगा वो साफ़ सुथरा होना चाहिए, किसी तरह का दाग धब्बा नहीं होना चाहिए, और विजिबल पार्ट यानी कि जो हाथ हो, चेहरा हो, गला हो, वहाँ किसी तरह का दाग या टैटू नहीं बना होना चाहिए, और आपके दांत में ब्रेसेस नहीं लगे होने चाहिए। ठीक है, आपको अच्छी इंग्लिश आनी चाहिए, अच्छी इंग्लिश और हिंदी में कमांड होना चाहिए, लिखना और बोलना आना चाहिए, प्रोनाउंसिएशन अच्छा होना चाहिए। आप कोविड के दोनों डोज लिए होना चाहिए, यानी कि आपके वैक्सीनेटेड होना चाहिए, कोविड वैक्सीनेटेड होना चाहिए आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए जो वैलिड हो। ठीक है, अब मैं इसका पासपोर्ट का जो है मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। पासपोर्ट के वजह से भी रिजेक्शन होता है, किस लिए होता है, इसलिए आप वीडियो को देखें। मैंने आपको पहले ही बताया था कि मैं आपको इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगा। अगर वो सारे चीज़ आपके है तो डेफिनेटली आप इस इंटरव्यू को क्रैक करोगे, या आने वाले जो भी एयर इंडिया के एक्सप्रेस के इंटरव्यू है उसको आप क्रैक कर लोगे फर्स्ट अटैम्प्ट में। ये मेरा गारंटी है, क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस है ये। ठीक है, आपका विजन जो होगा N/5 होना चाहिए इन अ बेटर आई,
और n/6 होना चाहिए वर्स्ट आई के लिए, ठीक है। डिस्टेंस विजन होना चाहिए 6/6, एक आंख में और दूसरा आंख में 6/9 होना चाहिए। स्पेक्टिकल्स नॉट अलाउड, यानी कि स्पेक्टिकल्स जो भी फीमेल पहन रही है इस वक्त, तो वो उनसे रिक्वेस्ट करूँगा वो नहीं जाए इंटरव्यू के लिए, क्योंकि वो अलाउ नहीं करते। और कॉन्टैक्ट लेंसेस, अगर स्पेक्टिकल का जगह कॉन्टैक्ट लेंसेस आप पहन रहे तो उसमें अलाउ आपका आ जाएगा, +2D परमिटेड है। उससे ज़्यादा अगर आपकी आंख ख़राब है तो प्लीज़ आप नहीं जाए। आप ग्राउंड स्टाफ के लिए एलिजिबल है अगर आप एविएशन में करियर बनाना चाहते हैं तो। और कलर विजन आपका होगा इशारा चार्ट में नॉर्मल होना चाहिए। ड्रेस कोड आपका फॉर्मल होगा, ठीक है, यहाँ लिख दिया इसको। अगर आप इंटरेस्टेड है सूरत के लिए या अहमदाबाद के लिए, और दूसरे जो वीडियो में हमने आपको पहले मैं बताया था कि सूरत और अहमदाबाद का 2 जगह का वॉक इन इंटरव्यू चल रहा है, लेकिन आपको उससे पहले फॉर्म भरना होगा। तो आप सूरत के लिए जो भर रहे, जिस तरह का फॉर्म आया है उसी तरह का फॉर्म अहमदाबाद के लिए भी है, ठीक है। तो ये इसको आप भर देंगे। यहाँ पहला नाम आपका जो फुल नेम होगा, डेट ऑफ बर्थ जो भी आपका होगा यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। मोबाइल नंबर आपका जो होगा, ईमेल आईडी आपका जो पर्सनल है, और फुल एड्रेस विद पिन कोड आप लिखेंगे। आपका हाइट कितना है, आप क्लिनिक में जाके अपना हाइट मेजरमेंट करा सकते हैं। आपका वेट कितना है, ठीक है। आपके पास पासपोर्ट है या नहीं, यस या नो कर देंगे। और पासपोर्ट के जो डिटेल्स होते हैं बैक पेज में, ठीक है, उसका पासपोर्ट नंबर होते हैं। पहला पेज में पासपोर्ट नंबर होता है बैक, और पासपोर्ट के साथ नीचे में एक्सपायरी डेट भी लिखा रह जाता है, ठीक है, पासपोर्ट को वो लिख देंगे। 10th का बोर्ड आपने कौन सा किया था, मतलब 10th का बोर्ड जो होगा CBSE होगा, ICSE होगा, और साथ ही साथ आप कौन से स्कूल में पढ़े थे वो भी लिख देंगे, और ईयर ऑफ पासिंग भी लिख देंगे 10 का। उसी तरह 12th का भी आपको बोर्ड देना है, कौन से स्कूल पढ़े हैं, कौन से स्कूल में पढ़े हैं, और ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो भी देना होगा।